Oh. ये वाला है ना, ये तो है ऐसे ऐसे आता। क्या हुआ? कब से आपको ये पेन था और कितना परेशानी थी आपको ये? मुझे सर 1 साल हो गया अच्छा अच्छा और 1 साल से मुझे बिल्कुल रिलीफ नहीं था। अच्छा अच्छा। लेकिन मैं आपके पास आई, जी जी। मुझे कल से और अब तक बहुत रिलीफ है आपका आज ही पहला विजिट था, हमने कायरो की है जी। आपको कैसे महसूस हो रहा है? बहुत अच्छा लगा। अच्छा अच्छा। आपको दर्द में कमी आई है जी। अच्छा अच्छा। हमने कोई मेडिसिन वगैरह कोई आपको या इंजेक्शन तो नहीं दिया? नहीं। अच्छा, अगर कोई हम आपसे कहें कि आपके कोई जानकार में कोई इससे पीड़ित है या उसे प्रॉब्लम है तो आप हमारे लिए उसे रिकमेंड करेंगी, हमारे लिए कहेंगी? जी जी सर। चलिए, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह से दुआ करेंगे आप जल्द से जल्द ठीक हो जाए। इंशाल्लाह।